हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्ते। और ये देखिए भाई, हमारे यहाँ का मौसम सुबह सुबह और सूर्य देव भी आ चुके हैं। ये देखिए भाई, बादलों के बीच छुपे हैं और हल्की सी रोशनी आ रही है। और ये देखिए भाई, चारों तरफ भाई ना काले काले बादल छा रखे हैं आजकल बरसात के मौसम में। और ये देखिए भाई, पूरा मौसम बिल्कुल काले काले बादल। और ये देखिए, चारों तरफ का नज़ारा बिल्कुल काले काले बादल छा रखे हैं। और सूर्य देव भी अभी उस पहाड़ी के पीछे से निकल ही रहे हैं। और ये देखिए भाई, हमारे यहाँ का मौसम बिल्कुल बिल्कुल आसमान में बिल्कुल काले काले बादल हो रखे हैं, यानी लग रखे हैं। और ये सुबह सुबह का मौसम है जब। और ये देखिए भाई, पहले तो आपको चारों तरफ का नज़ारा दिखा देते हैं और इसी के साथ चलते हैं अपने गार्डन में। तो हालांकि आजकल तो हर रोज़ बारिश ही हो रही है। तो यहाँ पे गार्डन में काफ़ी सुंदर सुंदर येलो कलर के फ्लावर्स खिले हुए हैं। और ये एक ही पौधा है, काफ़ी गजब की फ्लावरिंग हो रखी है। और ये देखिए, अभी तो थोड़ी देर पहले तो हल्के काले काले बादल थे तेज़, और अब हल्के फुल्के, क्योंकि हवा भी चल रही है ना, तो हवा के साथ ये बादल इधर उधर उड़ रहे हैं। ये देखिए, और ये देखिए, आपको चारों तरफ का नज़ारा फिर से दिखा देते हैं एक बार। और ये देखिए भाई, आप कुछ मौसम आधे घंटे के बाद कुछ ऐसा हो गया है। तो यहाँ हमारे यहाँ मौसम आजकल बरसात के सीज़न में बिल्कुल बदलता रहता है। और ये देखिए भाई, अब हमारे गार्डन में काफ़ी सुंदर सुंदर फ्लावरिंग हो रखी है, क्योंकि बारिश के कारण कि बारिश काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, जिससे कि पेड़ पौधे काफ़ी अच्छे से खिल उठे हैं। और ये देखिए भाई, और थोड़ी बहुत धूप भी आ चुकी है। और ये देखिए, साथ में ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही है। दिखाते हैं आपको, ये देखिए, इतनी तेज़ हवा चल रही है। और ये देखिए भाई, आज बहुत तेज़ हवा चल रही है, हालांकि रोज़ ही चलती है, कभी बारिश के टाइम कभी धूप के टाइम। और ये देखिए भाई, तो कुछ ऐसा है हमारे यहाँ का मौसम। ये देखिए, और गार्डन का व्यू तो काफ़ी गजब का दिखाई दे रहा है। तो हमारे गार्डन में लगे थे कुछ अजवाइन के पौधे, तो ये 2 कटिंग लगाई थी मैंने एक छोटे से पॉट्स में, यानी कि 3 केजी का पॉट्स है। और ये देखिए, काफ़ी अच्छी सी इसकी ग्रोथ हुई है भाई। ये 3 केजी का पॉट्स है, छोटी सी बाल्टी। और उसमें देखिए गजब की, ये अजवाइन का पौधा है, गजब की इसकी ग्रो हुई है। और ये छोटा सा एक पौधा इधर भी लगा हुआ है, वो भी काफ़ी गजब अच्छे से ग्रो हुआ है। और साथ में येलो कलर के फ्लावर्स भी खिले हुए हैं। ये देखिए भाई, और यहाँ पे ये रोज़ फ्लावर्स मुरझा गए तो इनको भी निकाल देते हैं, और फिर इनमें नई कलियाँ बनना स्टार्ट हो गई है। और ये देखिए भाई, काफ़ी हरे भरे प्लांट हैं गुड़हल के। ये देखिए भाई, हमारे गार्डन का भी। और आजकल ना गुलाब के पौधों में काफ़ी कलियां भर भर के आने लग गई है। ये देखिए, तो आजकल तो गुलाब के फूल है ना, वो बारिश के कारण जल्दी झड़ जाते हैं, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश पड़ती है ना इनके फूलों में, तो फूल जल्दी से झड़ जाते हैं बारिश के कारण। और साथ में यहाँ पे लगाए हैं हमने इलायची के पौधे। ये देखिए दोस्तों, इलायची के पौधे कुछ ऐसे हैं। और ये प्लास्टिक की बाल्टी में लगाया है, और दूसरा भी लगाया है, और टीन वाले उसमें लगाया है। और ये देखिए भाई, इसकी ग्रोथ अभी कुछ ऐसी हुई है, अभी 1 महीने पहले ही इनको लगाया है। हालांकि इनको ज़मीन में लगाएंगे। और ये देखिए, जो टीन वाले डिब्बे में लगाया था ना, काफ़ी अच्छे से इसकी ग्रोथ हुई है भाई। ये देखिए, और ये देखिए, इसकी ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं हुई है जितनी अच्छी टीन वाले की ग्रोथ हुई है। और ये देखिए, काफ़ी मुलायम मुलायम पत्ते हैं इनके। तो इनको अभी हम ज़मीन में भी लगाएंगे, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर ज़मीन है। साथ में यहाँ दूसरी तरफ खिले हुए हैं येलो फ्लावर्स, और फ़िलहाल अभी ये 2-4 ही खिले हुए हैं, क्योंकि
अभी ये पौधा अच्छे से ग्रो हो रहा है। और ये देखिए वही गुलाब के छोटे छोटे फ्लावर्स खिले हुए हैं, क्योंकि ये ऊपर अमरूद के पेड़ के नीचे का पौधा है, जिससे कि इसको प्रॉपर धूप या और पानी मिल नहीं रहा है अच्छे से। तो ये देखिए, और साथ में येलो कलर के फ्लावर्स काफ़ी सुंदर दिख रहे हैं। आजकल जब धूप आती है ना, तो इतने सुंदर चमकते हैं ये, काफ़ी सुंदर। और ये देखिए भाई, और एक ही पौधे में इतनी सारी फ्लावरिंग हो रही है ना। तो ये देखिए भाई, तो हम इनमें डालते हैं गोबर की खाद, जिससे फ्लावरिंग काफ़ी अच्छी होती है। और ये देखिए हमारे यहाँ चारों तरफ का व्यू और गार्डन का व्यू कुछ इस प्रकार से है। तो ये देखिए दोस्तों, तो धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का धन्यवाद।